नेक्स्ट है हमारा हृदय ध्वनियाँ या हार्ट साउंड। ठीक है, कि हृदय ध्वनियाँ या हार्ट साउंड क्या होता है, मतलब कि जो हृदय है वो किस तरीके का साउंड प्रोड्यूस करता है। जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो उसके पास एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसे हम स्टेथोस्कोप कहते हैं, वो कान में लगा लेता है और कान में लगाने के बाद जो इस तरीके का होता है, ठीक है, तो इसको हमारे चेस्ट पे रखता है और इसको अपने कान में लगाता है। ये डंडी जो है थोड़ी और लंबी होती है, इसको बोलते हैं स्टेथोस्कोप। तो स्टेथोस्कोप के द्वारा वो क्या करता है, मीज़र करता है या उसको सुनता है हमारे हार्ट बीट को कि क्या साउंड हो रहा है। तो ये हृदय है, ये वेंट्रिकल हैं और ये ऑरिकल हैं। ये क्या हैं, एट्रियम है या ऑरिकल, और ये हमारे वेंट्रिकल हैं। ठीक है, ये कौन से, लेफ़्ट हैं दोनों, और ये कौन से हैं दोनों, राइट। तो हमने आपको बताया था पिछली क्लास में कि यहाँ पर एट्रियम से वेंट्रिकल में ब्लड आता है, तो यहाँ से वापस यहाँ ना चला जाए, इसलिए यहाँ पर डोर पाए जाते हैं। सॉरी, यहाँ पर बाइकस्पिड होता है और यहाँ पर ट्राइकस्पिड बाल्ब बोलते हैं। डोर मतलब बाल्ब पाए जाते हैं, या कपाट कहते हैं हम इनको हिंदी में, कपाट कहते हैं। तो और साथ ही साथ यहाँ से ब्लड कहाँ जा रहा होता है, हृदय में, लंग्स में जाता है यहाँ से। तो यहाँ पर भी सेमी लूनार बाल्ब पाए जाते हैं, यहाँ पे भी इस तरीके से सेमी लूनार बाल्ब पाए जाते हैं। तो हृदय में जब भी ये जो गेट हैं या बाल्ब हैं, ये सेमी लूनार बाल्ब और ये ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड बाल्ब जब भी क्लोज होते हैं, क्या होंगे, क्लोज होंगे, तभी साउंड प्रोड्यूस होगा। ओपन होने पर, ठीक है, ओपन होने पर साउंड प्रोड्यूस नहीं होता है। साउंड कब प्रोड्यूस होगा, जब वो क्लोज होंगे। तो यहाँ से ईजिली ये खुल जाते हैं, प्रेशर पड़ता है तो खुल जाते हैं ये। लेकिन जब ये पंपिंग करते हैं, ये सिस्टोल करते हैं, तो यहाँ का ब्लड कहाँ जाता है, हृदय में जाएगा और यहाँ से बाहर जाएगा, मतलब यहाँ से ब्लड बाहर फेंका जाएगा। तो ये वापस एट्रियम में ना चला जाए, इसके लिए ये बहुत ज़ोर से ये दोनों गेट जो होते हैं या बाल्ब होते हैं वो बंद हो जाते हैं। जब बंद होते हैं तो फर्स्ट साउंड आपको सुनाई देता है, मतलब जो ये हैं कौन से बाल्ब, एट्रियो वेंट्रिकुलर बाल्ब। ठीक है, जब एट्रियो वेंट्रिकुलर बाल्ब क्या होते हैं, क्लोज होते हैं, तो आपको जो फर्स्ट साउंड सुनाई देता है वो कौन सा होता है, लब। ठीक है, फर्स्ट साउंड क्या है, या हम इसको लिख सकते हैं फर्स्ट साउंड इज लब। कब आता है ये, जब एट्रियो वेंट्रिकुलर बाल्ब क्लोज होते हैं, या हम इसको बोलते हैं अलिंदीय और निलयी बाल्ब क्लोज होते हैं। ठीक है, अलिंदीय निलयी जो बाल्ब हैं वो जब क्लोज होंगे तब ये होगा। ठीक है, अलिंद निलय हम बाल्ब भी कह सकते हैं इसको। सेकंड साउंड कब आएगा, जब ये सेमी लूनार बाल्ब, ठीक है, ये सेमी लूनार बाल्ब हैं, जब ये बंद होंगे। ये बंद कब होंगे, जब यहाँ ये सिस्टोल कर जाएगा तो ब्लड यहाँ ऊपर चला जाएगा, यहाँ लंग्स में चला जाएगा, इसमें भर जाएगा तो ये ब्लड वापस यहाँ ना आ जाए, इसके लिए ये जो गेट हैं या कपाट हैं या बाल्ब हैं वो क्या हो जाएंगे, क्लोज हो जाएंगे। तो अब सेकंड टाइम में ये क्लोज होंगे, तो आएगा, मतलब हम क्या लिखें, सेमी लूनार बाल्ब क्लोज। तो कौन सा साउंड आएगा, डप, डप। ठीक है, क्या लिखा है, डप। तो फर्स्ट इज लव एंड सेकंड इज डप। तो लव डप ये साउंड जो स्टेथोस्कोप है इसके द्वारा कंटिन्यू हम सुन सकते हैं। तो आपको ये साउंड की बात हो गई है। कब आएगा साउंड, जब ये दोनों गेट जो होते हैं बंद होते हैं। जब ये गेट दोनों बंद होंगे तो क्या साउंड सुनाई देगा, लब। और जब सेमी लूनार बाल्ब बंद होंगे तो डप की आवाज़ आती है। बंद कब होते हैं, जब ये अपना ब्लड ये सिस्टोल करते हैं तो ये वापस यहाँ ना चला जाए तो बंद हो जाते हैं। फिर जब चला जाता है ब्लड यहाँ पर तो यहाँ जाने के बाद ये वापस यहाँ ना आ जाए, इसलिए ये वाले क्लोज होते हैं।